यूपी के एक शहर में एक छोटे से घर में एक प्यारी सी बिल्ली रहती थी। उसका नाम माया था। माया बहुत ही प्यारी और शरारती बिल्ली थी। उसकी सफेद भूरी आंखों से हर किसी को प्यार हो जाता था। माया ने अपने घर के बाहर एक चिड़िया को देखा। चिड़िया ने माया से कहा, हे माया, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे? माया ने खुशी से हाँ कहा और चिड़िया के साथ उड़ने लगी। आगे की कहानी वीडियो के दूसरे पार्ट में सुनाई जाएगी। दोनों की दोस्ती हुई, फिर ये एक सफर पर निकले और बिछड़ गए। वीडियो जरूर देखें।